नमस्कार। आज मैं बात करने वाला हूँ कफ़ एंड कोल्ड के बारे में। कफ़ जो है वो एक प्रकार का वेस्ट मटेरियल है हमारी बॉडी में। और जैसे कोलन में, इंटेस्टाइन में कॉन्स्टिपेशन हो जाता है, उसी प्रकार से ये भी एक प्रकार का कॉन्स्टिपेशन है जो हमारे छाती में जमा होता है। इसको निकालना जो है बहुत ज़रूरी होता है। अगर इसे नहीं निकालेंगे या ये अपने आप नहीं निकलेगा तो हमारी बॉडी में कई सारी दिक्कतें करेगा, सांस से रिलेटेड प्रॉब्लम क्रिएट करेगा, ठीक है। और छाती से जुड़ी जितनी भी समस्याएं हैं वो हमारी बॉडी में जो है ये प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। तो इसलिए जो है प्रकृति का नियम है, प्रकृति सबसे पहले तो यही कोशिश करती है कि वो जो है उस दोष को निकाल दे अपने आप, ठीक है। तो हमने देखा है, नोटिस किया है कि साल में 2 बार हमें ज़ुकाम होता है, ठीक है। नॉर्मली साल में 2 बार ज़ुकाम होता है। अगर आपकी बॉडी में जो है कफ़ नहीं जमा हुआ है तो आपको ज़ुकाम नहीं होने वाला है, सीधी सी बात है। अगर जमा है तो डेफिनेटली आपको होगा ही होगा, कि प्रकृति का नियम है। प्रकृति जो है वो ठीक ही काम करती है। हमारे शरीर से जो भी वेस्ट मटेरियल है वो कोशिश करती है कि निकल जाए। सो कफ़ जो है एक तो शरद ऋतु में होता है और दूसरा बसंत ऋतु, जो कि अभी 8-10 दिन पहले शुरू हुआ है बसंत ऋतु, ठीक है। इसमें जो है इन 2 ऋतुओं में सबसे ज़्यादा होता है। आइए शुरू करते हैं। जब कफ़ एंड कोल्ड की समस्या हो जाए तो हमें करना क्या है। सबसे पहले तो इस टाइम पे केवल और केवल वार्म वाटर पीना है। ठंडा जो है गर्म पानी ही आपको पीना है, ठंडा पानी नहीं पीना है इसमें। क्योंकि कफ़ का जो गुण है वो कफ़ ठंडा है, और अगर ठंडा और डालेंगे तो वो कफ़ निकल नहीं पाएगा। आप मतलब कि एक तरह से उसके काम में रुकावट डालेंगे। दूसरा जो है वो है आपको सरसों के तेल का इस्तेमाल करना है। सरसों का तेल लेना है थोड़ा सा, और उसमें 1 कली लहसुन उसको कूट के उसमें डाल दें। और डालने के बाद उसको सरसों के तेल को गर्म कर लें, और गर्म करके आपको यहाँ लगाना है, ठीक है। इसमें कोल्ड में होता क्या है कि ये पूरा ना पूरी मसल स्ट्रेच हो जाती हैं, ठीक है। सिर की मसल, छाती की मसल, और ये मसल, और पूरे जो है मुंह का। तो हमें करना ये है कि ये इस तेल को, गरमाए हुए तेल को यहाँ सिर पे लगाना है, ठीक है। और यहाँ मत्थे पे लगाना है, मसलना है अच्छे से, और ये नाक के एरिए को मसलना है, ठीक है। पूरा अच्छे से इसको जो है मसाज देना है। ये गले को करना है और छाती में लगाना है तेल को जो है, ठीक है। पूरा अच्छे से मालिश कर देना है, सो दैट जो भी कफ़ जमा है वो जो है पिघल के निकले, ठीक है। कोशिश ये है, क्योंकि जो सरसों का तेल है ये गर्म है बेसिकली, ठीक है। इसका जो नेचर है गर्म है। जैसे तासीर कहते हैं ना, तासीर बोली जाती है, इसकी तासीर जो है गर्म है। तिल के तेल की भी तासीर गर्म है। ठंडा पानी बिल्कुल नहीं पीना है। ठंडा पानी आप पिएंगे तो आप कफ़ को निकलने नहीं दे रहे हैं। बेसिकली शरीर निकालना तो चाह रही, लेकिन आप क्या है उसको दबा देंगे। ठीक उसी प्रकार से आपको मेडिसिन नहीं लेना है, ठीक है। मेडिसिन भी उल्टा काम करेगी, मेडिसिन दबाने की कोशिश करेगी, ठीक है। तो मेडिसिन वगैरह आपको नहीं लेना है अगर कफ़ एंड कोल्ड हो जाए, ठीक है। कफ़ निकलना ही चाहिए। अगर नहीं निकलेगा तो फिर वो अंदर ही पड़ा रहेगा और बहुत सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट करेगा, बहुत सारी डिजीज़ेस क्रिएट करेगा, ठीक है। फ्रिज से निकाल के फ्रूट नहीं खाना है। जनरली हम लोग फ्रिज जो है फ्रूट जो है फ्रिज में डाल देते हैं सो दैट वो ख़राब ना हो। तो हम लोग करते क्या है कि अब हमें कोल्ड हो चुका है, ठीक है, हम फ्रिज से निकाल के फटाफट खा लेंगे। तो क्या करेंगे फिर वही बात, कफ ठंडा है उसको निकलने नहीं देंगे, ठीक है। तो ये काम भी हमें नहीं करना है। मिलेट जब भी बनाएं तो उसमें काली मिर्च, पिंपली और सौंठ डाल दें, ठीक है, अच्छी मात्रा में डाल दें, ठीक है। ये गर्म है, हमें बॉडी को गर्म ही करके रखना है, ठीक है। बॉडी गर्म होगी तभी निकलेगा, ठीक है, क्योंकि कफ है ठंडा। मुंह में आप यहाँ पे जो है काली मिर्च, पिंपली और सौंठ डाल के रखें। निकलना नहीं है क्योंकि बहुत गर्म होता है। अगर सिर्फ और सिर्फ इनको खाएंगे तो जो कहीं ना कहीं मुंह में, पेट के अंदर छाले कर सकते हैं, ठीक है। तो ये खाना नहीं, सिर्फ मुंह में आप डाल के रखें। मुंह से ही चीज़ें ऑब्जॉर्व हो जाती हैं, ठीक है। और जो है बस ये चीज़ आपको करके रखना है, ये मुंह में डाल के रखना है आपको, ठीक है। और 1-2 कली इसमें आप जो है वो भी डाल सकते हैं, लौंग भी डाल सकते हैं, ठीक है। फ्रूट्स को आप थोड़ा सा पानी हल्का सा गुनगुना कर लें, उसमें डाल सकते हैं, सो दैट वो फ्रूट है वो थोड़ा सा वार्म हो जाए।
या फिर फ्रूट को आप धूप में रख सकते हैं, ठीक है, धूप में रख दें, वो वार्म हो जाएगा, उसके बाद खाएं, ठीक है। ठंडा खाएंगे तो फिर वही बात, कफ ठंडा है, कफ को निकलने में आपको मदद करना है, ना कि उसको जो है उसके विपरीत दिशा में काम करना है। अपनी बॉडी के साथ कोऑपरेट करें, ठीक है। बॉडी फ़िलहाल ठंडी हुई पड़ी, उसको गर्म रखने की कोशिश करें, ठीक है। गर्म रखेंगे तो ही कफ निकलेगा, ठीक है। नमक पानी के गरारे करना है और भाप लेना, ठीक है। नमक पानी को गर्म कर दें, ठीक है, उसमें नमक डाल दें और गरारे करें, ठीक है। और साथ ही आपको भाप लेना। भाप लेने से क्या होगा कि भाप गर्म है और भाप अंदर जाएगा पूरी छाती में, उसको गर्म करेगा पूरी छाती को, ठीक है। लंग्स में जाएगा और लंग्स से फिर वो जो कफ जमा हुआ है वो गर्म होके जो है ऊपर से निकल आएगा कफ, ठीक है। ये जनरली 7 से 8 दिन लगाता है, ठीक है। तो आप निश्चिंत हो जाएं। इसमें होता ये है कि बेसिकली 3 दिन तो लोगों को बुखार भी रहता है और 1 दिन बुखार बहुत ज़्यादा रहता है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं, ठीक है। तो बुखार में आप चाहे तो एक आधी मेडिसिन ले सकते हैं, एक आधी मेडिसिन अगर ले लेंगे जैसे पैरासीटामोल वगैरह, तो दिक्कत कोई नहीं है, एक ही लेना है लेकिन, ठीक है। एक ही दिन सबसे टॉप मोस्ट होता है, ठीक है। उस दिन आप बर्दाश्त नहीं कर पा रहे हैं तो आप जो है वो ले सकते हैं, ठीक है। एक दिन में कोई कुछ नहीं होने वाला है, ठीक है। आप रोज़ रोज़ थोड़ी गोली खाने वाले हैं। सो इस तरह से जो है, बाकी जुकाम के लिए कोई गोली नहीं लेना है, ध्यान रहे, ये मैंने सिर्फ आपको उसके लिए बोला है, ठीक है। ओनली 1 टैबलेट, नॉट मोर। तो इस प्रकार से ये जो है चीज़ें आपको करनी है कफ एंड कोल्ड को ठीक करने के लिए।